तो राम राम भाई। नया दिन नया व्लॉग। और आज की शुरुआत ऐसी है कि आज तुम्हारा भाई बहुत ज़्यादा बिजी था। पहले गया सुभाष नगर एक दूसरी बाइक को लेके। फिर कस्टमर का कॉल आया कि मैं आपकी शॉप पे बैठा हुआ हूँ। तो फिर मैं उसको ले गया, उसके लिए आया। तो देखा तो उसकी जो स्कूटी थी वो सीज मारी हुई थी। इंजन ऑयल नहीं था, टाइमिंग चेन पूरी फ्री हो गई थी, आउट पड़ी थी, नहीं चल रही थी। वाल टेढ़े, पिस्टन, सारा कुछ काम है। देखो मैं दिखाता हूँ, ये देखो, ये है वो एंटॉक, ये है वो खुला हुआ इंजन, ये देखो, ये हेड, मैग्नेट, सिलेंडर, सारा सामान। वो तीनों के तीनों वाल पड़े टेढ़े। ये देखो, ये पर उसके बाद अब कस्टमर कह रहा है कि मेरे पास पैसे नहीं है, और गाड़ी लेके आया वो अपनी है स्कूटी नवादा से मेरे लिए, क्योंकि पुराना कस्टमर है मेरा, उसको काम पसंद है मेरा। कह रहा भैया आप कर दो, मैं आपको पेमेंट कर दूंगा। अब 6-7 हज़ार रुपये मायने रखते हैं यार उधार। तो मैंने कहा भैया ऐसा है, आप हाफ पेमेंट कर दो, हाफ बाद में करना। तो अगर कल पेमेंट देगा तो कल करते हैं, वरना फिर देखी जाएगी। और जैसे भी करेंगे आपको ज़रूर दिखाऊंगा। चलो तब तक के लिए गुड बाय।
भैया के पास इंजन का काम कराया था, बहुत अच्छा काम हुआ इंजन का, जितना हमने सोचा था उससे भी अच्छा काम हुआ है। और भाई अभी तक कोई दिक्कत तो नहीं आई? अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई है भैया ने मेरे को 3 दिन अभी गाड़ी चला के देखो, तब तक कोई दिक्कत जैसा नहीं बोला था वैसे ही चला रहे हो ना? बिल्कुल वैसे ही स्पीड काम है। वैसी सारी चीजें सब कुछ वैसे ही, सब कुछ सही है। बाकी अपने भैया यहीं पे आया करो अपना भाई, करवा लिया करो। अरे बस बस इसकी जरूरत नहीं